आराम से आराम से आराम से। अबे सालू ये क्या कर दिया, अब तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। अबे पुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे बहुत मजा आता है। अरे मालिक मैं कारीगर ही इतना अच्छा हूं। अबे साली ये क्या कर रहा है, तुझे यहां से लाने के लिए किसने बोला? सारा काम खराब कर दिया। हां पीछे और साली पूरी दीवार गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं होगी। अबे हराम करो, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब तो पक्का मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। अरे हरामखोर, मेरी उंगलियों को तो भरता बन गया। चलो ना पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो।